एक हरे भरे जंगल में टूनी नाम की एक चंचल पक्षी रहती थी। उसके पंख सुनहरे पायल रंग के थे और उसकी मधुर आवाज पूरे जंगल की शान थी। टूनी हमेशा पेड़ों के बीच उड़ती रहती, मीठे गीत गाकर सभी जानवरों का दिल बहलाती। लेकिन टूनी को एक चीज से बहुत डर लगता था, काले गरजते बादल। जब भी आंधी तूफान आता और पेड़ जोर जोर से हिलने लगते, टूनी अपने घोंसले में दुबककर बैठ जाती। एक दिन टूनी नदी के पास गा रही थी, तभी तेज हवा चलने लगी। आसमान में काले बादल छा गए और बारिश की मोटी बूंदें गिरने लगीं। जंगल के सभी जानवर जल्दी जल्दी अपने घरों की ओर भाग गए। टूनी भी अपने फूलों से ढके घोंसले में लौट आई। तभी उसे एक हल्की सी चूंचू की आवाज सुनाई दी। उसने बाहर झांक कर देखा तो पाया कि एक नन्हा चिड़िया का बच्चा भीगता हुआ एक पतली डाल से लटक रहा था। वह डरा और कांप रहा था। टूनी का दिल घबरा गया। आसमान में बिजली कड़क रही थी और तेज बारिश हो रही थी। लेकिन टूनी ने हिम्मत जुटाई। उसने गहरी सांस ली और अपने पंख फैला दिए। बारिश की बूंदें उसकी आंखों में चुभ रही थीं, तेज हवा उसके पंखों को हिला रही थी, लेकिन टूनी आगे बढ़ती गई। आखिरकार वह नन्ही चिड़िया के पास पहुंची। उसने उसे धीरे से अपने पंखों में लपेटा और सुरक्षित अपने घोंसले में ले आई। दोनों पक्षी एक दूसरे से लिपटकर बारिश से बच गए। जब तूफान खत्म हुआ तो सूरज की सुनहरी किरणों ने पूरे जंगल को चमका दिया। नन्ही चिड़िया ने खुशी से चहककर टूनी का धन्यवाद किया। जंगल के सभी जानवरों को टूनी की बहादुरी की खबर मिल गई और वह सबकी नायिका बन गई। उस दिन के बाद टूनी को कभी तूफान से डर नहीं लगा। उसने जान लिया था कि अंधेरे समय में भी हिम्मत और दयालुता रोशनी की तरह काम करती है।